कोई भी प्लेन जब क्रैश करता है तो उसके अंदर बैठे पैसेंजर्स की जान बचाना लगभग नामुमकिन हो जाता है, क्योंकि उनके पास इंडिविजुअल पैराशूट्स नहीं होते हैं। और इसी वजह से इंजीनियर्स एक ऐसी फैसिलिटी सामने लेकर आ रहे हैं बहुत जल्द, जहां पे कैबिनेट को डिटैच किया जा सकता है फ्लाइट से पायलट के एक बटन दबाने से, जिसके बाद जो कैबिनेट है उसको मैसिव पैराशूट्स होल्ड कर कहीं पर भी लैंड कर सकते हैं, जमीन पर, यहां तक कि पानी पर भी, ताकि जो यात्री हैं वो सेफ और सुरक्षित रहें।